तो गाइस, जैसे आपको पता है सर्दियों ने दस्तक दे दी है और मैं बन रहा था अफलातून। जिम से ऐसे ही हाफ टी शर्ट में हाफ बनियान में आ जाता था, तो मुझे कोल्ड हो गया। आप लोग ऐसा ना करें। और उसका कारगर तरीका क्या है, पहले भी मैंने आजमाया हुआ है। या तो केटल होगी जिसमें पानी गर्म करें, या नहीं है तो ऐसा करें और उसमें ये मूव हो या विक्स हो। मेरी लाइफ झंड है तो मैं झंडू बाम यूज़ करूँगा। अगर आपकी भी झंड है तो आप भी झंडू बाम यूज़ करना। इसको इतना सा इस पानी में मिक्स कर दो और फिर कमाल देखो इसका। जब भाप आ रही हो और ऐसे बंद करके और इनहेल करो भाप को, 2 मिनट में सर्दी गायब। थैंक यू।